अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये जो गाड़ी है करोला है, तो और करोला है तो ये मॉडल है 2017 मॉडल है। तो इसको कंप्यूटर लगा के चेक करते हैं। ये गाड़ी मिसिंग गाड़ी है, चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी मैंने कंप्यूटर लगाया हुआ है और ये मॉडल 2017 है। और जो दोस्त मेरे यानी कि मेरे चैनल में नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो आपको मिल सके। हम इसको भी ओके करेंगे। इसकी ना चेक इंजन की लाइट भी नहीं आ रही। हम इसको ना पर गाड़ी मिसिंग कर दी है। हम इसको ना लाइव डाटा से चेक करेंगे। पहले हम इसको यानी कि इंजन और एसीडी चेक कर लेते हैं, बाद में लाइव डाटा चेक करेंगे। रीड फॉल्ट कोड ये रीड स्ट्रीम डाटा है। इसका भी हमें 1 2 4 ठीक है। इसको अभी हम ना चेक करते हैं कि कौन सा सिलेंडर मिसफायर कर रहा है। अभी अब गाड़ी को चला के तो फिर चेक करते हैं। खड़ा पे तो रेस दी है, फिर बता नहीं रहा। गाड़ी चला के भी चेक किया है तो अभी तो मिसिंग नहीं कर रही, तो पर कस्टमर बोल रहा है तो मिसिंग करती है। ठीक है, तो इसका अभी प्लग खोल के तो चेक करते हैं। बोलता है सिर्फ मैंने स्पार्क प्लग यानी कि चेंज किया है तो फिर यानी कि गाड़ी मिसिंग कर रही है। मैंने कहा मुश्किल नहीं, इंशाल्लाह इसका स्पार्क प्लग खोल के वो चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है। सबर माफ़ी बाबा अना कोयलों के ग्रिप खोल रही है। सिर्फ अभी एक प्लग खोल के तो चेक करते हैं। गाड़ी यार खुल गया ना, सारा खुल गया। ये ना स्पार्क प्लग खोला है पर ये चाइना का लगा हुआ है। ठीक है, इसका लोगो भी बराबर नहीं है, ये चाइना का लगा हुआ है। इस वजह से ये गाड़ी जब यानी कि ज़्यादा लंबा सफ़र करती है तो मिसिंग करती है। जब भी आप यानी कि प्लग वगैरह कोई भी चीज़ लगाएं तो चाइना का ना लगाएं, इसका जापान का लगाना चाहिए। ठीक है, तो अभी यानी कि कस्टमर बता रहा है कि मैंने प्लग यानी कि जना ये सस्ते में लिया था, शारजा से मंगाया था, तकरीबन 8-10 हज़ार का लिया था। बस यही प्रॉब्लम है। बस गाड़ी यार फेटा يطلع تشاينيات قال الوكاله وكاليه هناك 17. قلت لهم ماخذين ب 12 صار ماخذين ب 12 هلا. السبب عاد محترقات يعني احنا ركبنا بيكم 5 ايام وايش؟ وما حركت السيارة وعاد ماشي بسوداء. عاد قال من هنا बहुत सारा इसका यानी कि कस्टमर का। ओके दोस्तों, दुआ में याद रखना, الخبر बशूफ है इधर जब मौजूद कोई है। भी आप काम करो तो उसको स्टेप बाय स्टेप चीज़ को चेक किया करो, क्योंकि जो नया मॉडल का गाड़ी है उसका प्रॉब्लम ये आता है कि यानी कि ना स्पार्क प्लग का आ गया, ऑयल का आ गया, फ्यूल पंप का इतना इशू नहीं आता। ओके दोस्तों, दुआ में याद रखना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर बात होगी। अल्लाह हाफिज़।